हेलो फ्रेंड्स, मैं आज के इसके वीडियो में बात करने वाला हूँ और अनबॉक्स करने वाला हूँ, आपको यूज़ करके दिखाने वाला हूँ एक ऐसे मेडिकल डिवाइस की इक्विपमेंट की जो कि माँ के पेट में बच्चों की धड़कनें सुनने के काम में यूज़ होती है मोस्टली। ये एक तरह का मिनी अल्ट्रासाउंड भी बोल सकते हैं इसको। इसका नाम है फीटल डॉपलर। आइए इसकी डिटेल्स देख लेते हैं, चेकआउट कर लेते हैं क्या क्या कैसे कैसे यूज़ होता है। अभी मैं अनबॉक्स करके आपको इसका यूसेज भी दिखाऊँ किस तरह से यूज़ करते हैं इसको। इसका देख लीजिए प्राइस कितना है और काफ़ी डिस्काउंट के बाद भी मिल जाता है ये ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड्स में। अब ये देखिए, इसमें एक डिवाइस होती है और एक हैंडल होता है। चलिए इसको निकाल लेते हैं। अभी देखिए, एक डिस्प्ले का पार्ट है और एक हैंडल है और एक कॉर्ड है। कॉर्ड काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है, स्ट्रेचेबल है स्प्रिंग स्टाइल में, जिससे इसकी लाइफ अच्छी हो जाती है और डैमेज होने का खतरा कम रहता है। और ये कनेक्टर है, इसको हमेशा दबा करके पुश करना है और जब भी इंसर्ट करते हैं तो एक क्लिक की साउंड आती है, देखिएगा अभी। और हमेशा जब भी निकालना है तो ये देखिए, क्लिक करके ही निकालना है। इसमें डबल ए बैटरी लगती है, एक बैटरी कंपार्टमेंट दिया हुआ है, 2 बैटरी यूज़ होती हैं। और ये वीडियो पॉज करके आप डिटेल्स भी पढ़ सकते हैं। ये पावर ऑन ऑफ बटन है, साइड में वॉल्यूम अप और डाउन के लिए है और सेटिंग्स को प्लस माइनस करने के लिए है। एक बार सिंगल क्लिक करते ही ऑन हो जाता है। और ये देखिए, वॉल्यूम को माइनस और प्लस कर सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। और ये देखिए, इस तरह से जो भी हार्ट बीट होती है बच्चे की वो आप सुन सकते हैं, जैसे कि इस इमेज में दिखाया जा रहा है। ये देखिए, ये लगाते हैं ये इस तरह से। ये सामने की तरफ स्पीकर जो दिया हुआ है, सीधी साउंड आती है। और ये भी वेरियस क्वालिटी में आते हैं ये डिवाइसेस, अलग अलग कंपनी के, अलग अलग ब्रांड्स के, अलग अलग प्राइसेस में। ठीक है फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। मिलते किसी अगली वीडियो में, तब के लिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कुछ पूछना हो तो कमेंट कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए।